गांव में एक मेहनती किसान रहता था। किसान हर रोज सुबह खेत में जाता, मेहनत करता और शाम तक थककर लौटता। उसी गांव में एक शरारती लेकिन दिल का अच्छा बंदर भी रहता था, जिसका नाम था मोंटू। मोंटू हर किसी की नकल करता, उछल कूद मचाता और पूरे गांव को हंसा देता था। खेत के पास एक बहुत प्यारी और समझदार चिड़िया रहती थी, चूरी। चूरी रोज ऊपर से सब कुछ देखती थी और किसान की मदद भी करती रहती थी, लेकिन किसान को इसका पता नहीं था। एक दिन गांव में तेज आंधी और बारिश आई। किसान की फसल गिरने लगी। वो परेशान होकर खेत में बैठ गया। चूरी ने ये देखा और तुरंत उड़कर मोंटू के पास गई। मोंटू, किसान की फसल खराब हो रही है, उसकी मदद करनी होगी, चूरी ने कहा। मोंटू बोला, चिंता मत कर चूरी, आज असली हीरो मैं बनूंगा। दोनों खेत में पहुंचे। चूरी आसमान से उड़ उड़कर किसान को बता रही थी कि किस तरफ पानी भर रहा है। मोंटू अपनी फुर्ती से मिट्टी जमाता, पत्थर लगाता और पानी रोकने की कोशिश करता। किसान पहले तो समझ नहीं पाया कि ये सब कौन कर रहा है, लेकिन जब उसने मोंटू और चूरी को देखा तो उसकी आंखें भर आईं। आंधी थमने के बाद किसान ने दोनों को अपने घर बुलाया। उसने उनके लिए मीठे केले, ताजे दाने और गर्म दूध रखा। तीनों साथ बैठकर खाते हुए हंसने लगे। उस दिन के बाद से मोंटू, चूरी और किसान तीनों अटूट दोस्त बन गए। गांव वाले कहते थे, जहां दोस्ती हो सच्ची, वहां मुश्किलें क्या चीज हैं।